वॉशिंग मशीन पे एक बार में ज्यादा कपड़े डालोगे तो वो कभी भी साफ नहीं होते, फिर वॉशिंग मशीन भी खराब हो जाते हैं। लेकिन आप एक बार में आपकी घर का वॉशिंग मशीन में कितने कपड़े डाल सकते हो? देखो, हर एक वॉशिंग मशीन कंपनी एक नियम बना कर रखे है। एक डबल बेडशीट को 4 कपड़े के बराबर माना जाता है, सिंगल बेडशीट को 2 कपड़े माना जाता है, 2 जींस पैंट को 3 कपड़े माना जाता है, 5 जोड़ी मोजे या फिर सॉक्स को 1 कपड़े माना जाता है, 5 रुमाल को 1 कपड़ा माना जाता है और दोनों इनर वेयर को 1 कपड़ा माना जाता है। अब अगर आपकी मशीन सेमी ऑटोमेटिक 6 kg वाला है तो एक बार में आप 12 कपड़े तक डाल सकते हो। अगर 7 kg वाला है तो एक बार में आप 14 कपड़े, अगर 8 kg वाला है एक बार में 16 कपड़े, अगर 9 kg सेमी ऑटोमेटिक वाले है तो एक बार में आप 19 कपड़े, और अगर 10 kg वाला सेमी ऑटोमेटिक मशीन है तब आप एक बार में 21 आपकी घर के कपड़े साफ कर सकते हो। अब यार लोग बोरी की तरह उसमें घुसा देते हैं, फाइनली मशीन भी खराब हो जाता है और कपड़ा भी साफ नहीं होते।